दोस्तों आपको यह वीडियो देखने के बाद सही में पता चल जाएगा कि निशु भाई को मौत से डर नहीं लगता था, क्योंकि भाई जब एक बार टोचन मुकाबला कर रहे थे और सामने वाले ट्रैक्टर ने निशु भाई की ट्रैक्टर को खींचकर पलट दिया। उसके बाद जो निशु भाई ने कहा वो बात सुनकर आप लोग हैरान हो जाओगे। तो चलिए फटाफट मैं आपको वो वीडियो क्लिप ही दिखाता हूँ, लेकिन उसे देखने से पहले आज भी जो भाई निशु भाई को दिल से चाहते हैं वे सभी लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों ये रहा वो वीडियो। कर दिया काम भाई। एक ट्राई और